जब मैंने आपसे बातचीत की थी तो आपने हमारे बहुत प्रकाश डाला था लोकतांत्रिक के विषय पर और उसके वितरण पर, और आज वही सब हो रहा है। और हम इस क्वाड के द्वारा अपने कॉर्पोरेशन यूएस और भारत के कॉर्पोरेशन के ऊपर बहुत जोर दे रहे हैं, और वही हम सब वितरण कर रहे हैं अपनी जनता के लिए और पूरे भारत, पूरे देश के लिए, पूरे विश्व के लिए। And here in Tokyo, we announced 2 new initiatives: the Indo-Pacific Economic Framework and the Indo-Pacific Maritime Domain Awareness Program. That's going to bring India and the United States together with other nations to reflect our vision for a more open, more prosperous, connected, and secure world. और यहाँ पे अभी टोक्यो में हमने 2 पहलों की ऐलान किया है, जो कि एक है हिंद प्रशांत अर्थव्यवस्था का रूपरेखा, और दूसरी जो कि इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क, और दूसरा है इंडो पैसिफिक मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस प्रोग्राम, जो कि हमको भारत को और अमेरिका को साथ ले आएगा और अन्य राष्ट्रों के साथ भी, और वो हमारे जो दर्शाएगा अधिक रूप में और समृद्ध रूप में और उसके सुरक्षित विश्व के लिए। I'm pleased that we've reached agreement for the U.S. Development Finance Corporation to continue its important work in India, supporting vaccine production, clean energy initiatives, and I'm also glad we're renewing the Indo-U.S. Vaccine Action Program. और मुझे भी ये भी प्रसन्नता है कि हमने एक और एक समझौता अनुबंध अपना किया है अमेरिका के लिए, अपने विकास वित्तीय निगम के लिए, और उसको हम जारी रख रहे हैं और बहुत एक आवश्यक महत्वपूर्ण काम कर रहे हैं, जो कि भारत को मदद कर रहा है वैक्सीन उत्पादन के लिए और स्वच्छ ऊर्जा के निवेश के लिए। और मुझे ये भी खुशी है कि हमने अपना भारत और अमेरिका का वैक्सीन एक्शन प्रोग्राम में भी नवीनीकरण कर दिया है, इसको रिन्यू किया है। We also discussed the ongoing effects of Russia's brutal and unjustified invasion of Ukraine and the effect it has on the entire global world order. And the U.S. and India are going to continue consulting closely on how to mitigate these negative effects. और हम इसके ऊपर भी चर्चा करेंगे, जो कि रशिया के क्रूर और अनुचित युद्ध के विरुद्ध जो उन्होंने किया है, जिसका पूरे विश्व पर असर पड़ रहा है, और इसमें हम बहुत बारीकी से निरंतर परामर्श करते रहेंगे भारत में और अमेरिका के मध्य, और इसके ऊपर हम ये विचार करेंगे कि किस प्रकार इसके प्रभाव को हम कम कर सकते हैं। I'm looking forward to continuing our conversation today. Mr. Prime Minister, there's so much that our countries can and will do together, and I'm committed to making U.S.-India partnership among the closest we have on earth. माननीय प्रधानमंत्री, मैं बहुत उत्सुक हूँ अपने वार्तालाप के लिए, और हम दोनों देश और राष्ट्र इतना कुछ कर सकते हैं और करेंगे मिलकर, और मुझे पूरी मेरी प्रतिबद्धता है कि मैं अमेरिका और भारत के आपस के रिश्ते को, साझेदारी को बहुत नजदीकी बना दूं इस पूरे धरती पर। मिस्टर प्रेसिडेंट, आपसे मिलकर हमेशा बहुत खुशी होती है। आज हमने एक और सकारात्मक और उपयोगी क्वाड समिट में भी साथ साथ भाग लिया। Mr. President, it's always a pleasure to meet you, and today we also participated together in a very positive and useful Quad Summit. भारत और अमेरिका की स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप सही मायने में एक पार्टनरशिप ऑफ ट्रस्ट है। The India-America strategic partnership is in the true sense a partnership of trust. हमारे साझा मूल्यों और सुरक्षा सहित कई क्षेत्रों में हमारे समान हितों ने इस ट्रस्ट के बॉन्ड को मजबूत किया है। Our common interests
our common interests in defense and other matters, and our shared values have indeed strengthened this bond of trust between our two countries. हमारे पीपल टू पीपल रिलेशंस और घनिष्ठ आर्थिक संबंधों में भी हमारी पार्टनरशिप को यूनिक बनाते हैं. Our people-to-people relations and our strong economic cooperation makes our partnership even more unique. हमारे बीच ट्रेड और निवेश में भी निरंतर विस्तार होता जा रहा है, यद्यपि ये हमारे पोटेंशियल से अभी बहुत कम है. Our trade and investment relations are also steadily on the rise, but they are still well below potential. मुझे विश्वास है कि हमारे बीच इंडिया यूएसए इन्वेस्टमेंट इंसेंटिव एग्रीमेंट से निवेश की दिशा में कॉन्क्रीट प्रगति दिखने को मिलेगी. I am absolutely confident that with the conclusion of the India-USA Investment Incentive Agreement, we will see concrete progress in investment between our two countries. हम टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में अपना द्विपक्षीय सहयोग बढ़ा रहे हैं और वैश्विक मुद्दों पर भी आपसी समन्वय सुदृढ़ कर रहे हैं. We're also increasing bilateral cooperation in the domain of technology, and even on global issues, we cooperate closely. हम दोनों ही देश के इंडो पैसिफिक क्षेत्र के बारे में भी समान नजरिया रखते हैं और न सिर्फ द्विपक्षीय स्तर पर बल्कि अन्य लाइक माइंडेड देशों के साथ अपने साझा मूल्यों और साझा हितों को सुरक्षित रखने के लिए काम कर रहे हैं. We both share similar views on the Indo-Pacific, and at the bilateral level as well as with like-minded countries, we continue to work to protect our common concerns. क्वाड और कल घोषित आईपीएफ इसके सक्रिय उदाहरण हैं. आज हमारी चर्चा से इस पॉजिटिव मोमेंटम को और गति मिलेगी. The Quad and the IPEF are two important examples of this cooperation, and I believe that our discussions today will give even further speed to this positive momentum. मुझे विश्वास है कि भारत और अमेरिका की मित्रता, वैश्विक शांति और स्थिरता, प्लेनेट की सस्टेनेबिलिटी और मानव जाति के कल्याण के लिए एक फोर्स फॉर गुड बनी रहेगी. I am absolutely sure that the India-US friendship will continue to be a force for good, for global peace and stability, for sustainability of the planet, and for human development. So much.